हेलो दोस्तों, मैंने पेटीएम से मैंने स्क्रू ड्राइवर लिया पेटीएम से। इसका तो मैं इसको अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ कैसा है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ दोस्तों, मेरा चैनल में नया है तो दोस्तों मेरा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। लेकिन क्यों दोस्तों करेगा, मेरा चैनल बहुत छोटा है इसलिए। ठीक है दोस्तों, तो मैं बॉस को काट देता हूँ दोस्तों। चलिए इसका अंदर कैसा स्क्रू ड्राइवर मिलेगा देखते हैं। चलिए दोस्तों मैं काट लेता हूँ इसको। देखिए दोस्तों थोड़ा देरी लगता है, ठीक है। ऐसा देखिए दोस्तों, इसका बिल पेपर आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों इसका मैन प्राइस और मुझे 68 दोस्तों, 68 100 रुपये से 100 रुपीस मुझे कैशबैक मिला दोस्तों इसका। देखिए साइड में रख देता हूँ। तो दोस्तों देखिए ये स्क्रू ड्राइवर का पैकेज ऐसा है दोस्तों। देखिए भीतर में गंडगोल हो गया, थोड़ा खकड़ मकड़ हो गया। तो बॉक्स में यार कुछ नहीं दोस्तों, साइड में रख देता हूँ। देखिए मैं इस पैकेज से इसको खोल देता हूँ। ऐसा है दोस्तों। देखिए कहाँ पर खुलेगा यार, ऐसा ऐसा दोस्तों। हाँ तो दोस्तों ऐसे लगाएंगे और इसका आप जो भी चाहोगे आप ऐसा है आप लगा सकते हो दोस्तों। देखिए तो दोस्तों आज के वीडियो इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो पर। थैंक यू।